ये बिल्ला बारिश में भीग रहा था, फिर एक लड़की को तरस आता है। फिर लड़की कार में बिल्ले को बिठा के अपने घर ले जाती है और घर पहुंचते ही लड़की बिल्ले को अच्छे से नहलाती है और साफ कर लेती है। फिर बिल्ला अपने दोस्त मगरमच्छ को कॉल करके उसे लड़की के घर बुला लेता है और फिर मगरमच्छ दारू की बोतल लेके निकल जाता है। फिर बिल्ला दारू में बेहोशी की दवा मिलाकर मगरमच्छ को पिला देता है। फिर मगरमच्छ को मार के उसकी खाल निकाल लेता है और खाल से उस लड़की के लिए एक अच्छा पर्स बना लेता। फिर लड़की उस पर्स को देखकर बहुत खुश हो जाती है और बिल्ले को एक पप्पी देती है।